ये बारिश गुनगुनाती थी इसी छत की मुंडेरों पर, ये घर की खिड़कियों के कांच पर उंगली से लिख जाती थी संदेशे। बिलखती रहती है बैठी हुई अब बंद रोशनदानों के पीछे। अपने नयन से नीर बहाए, अपनी जमुना खुद आप ही बनावे। दोपहरें ऐसी लगती हैं बिना मोहरों के खाली खाने रखे हैं, न कोई खेलने वाला है बाजी और न कोई चाल चलता है। लाख बार उसमें ही नहाए, पूरा न हुई स्नान, फिर पूरा न हुई स्नान। सूखे केस रूखे भेस, मनुआ बेजान। न दिन होता है अब न रात होती है, सभी कुछ रुक गया है। वो क्या मौसम का झोंका था जो इस दीवार पर लटकी हुई तस्वीर तिरछी कर गया है। पिया तोरा कैसा अभिमान, अपने नयन से नीर बहाए, अपनी जमुना खुद आप ही बनावे। अपने नयन से नीर बहाए, अपनी जमुना खुद आप ही बना।